जय श्री कृष्णा। वट सावित्री व्रत कथा मैं सुनाने जा रही हूँ। आप लोग प्लीज़ लाइव को लाइक करिएगा और कमेंट करिएगा। पौराणिक एवं प्रचलित वट सावित्री व्रत कथा के अनुसार राजश्री असुरपति के एक ही संतान थी, सावित्री। सावित्री ने वनवासी राजा के पुत्र सत्यवान को अपने पति रूप में चुना था, लेकिन जब वो नारद जी ने उन्हें बताया कि सत्यवान अल्प आयु है तो भी सावित्री ने अपना निर्णय नहीं बदला। वह समस्त राज वैभव त्याग कर सत्यवान के साथ उनके परिवार की सेवा करते हुए वन में रहने लगी। सत्यवान लकड़ियाँ काटने जंगल गए। वह एक जंगल में लकड़ियाँ काटने गए। वह मूर्छित होकर गिर पड़े। सावित्री ने वट वृक्ष के नीचे अपने गोद में पति का सिर रखा, उसे लेटा दिया। उसी समय यमराज सत्यवान के प्राण लेने आए। यमराज सत्यवान के जीव को दक्षिण दिशा की ओर लेकर जा रहे हैं। सावित्री भी यमराज के पीछे पीछे चल दी। उन्हें आते देख यमराज ने कहा कि हे पतिव्रता नारी, पृथ्वी एक ही पत्नी अपने पति का साथ देती है। पृथ्वी पर तुम वापस लौट जाओ। सावित्री ने कहा, जहाँ मेरे पति रहेंगे वहीं मुझे भी रहना है। यही मेरा पत्नी धर्म है। यमराज के कई बार मना करने के बाद भी वह नहीं मानी। अतः वह सावित्री के साहस और त्याग से यमराज ने प्रसन्न होकर उनसे 3 वरदान मांगने का कहा। तब सावित्री ने सास ससुर के लिए नेत्र ज्योति मांगी, ससुर का खोया हुआ राज्य मांगा एवं अपने पति सत्यवान के 100 पुत्रों की मां बनने का वर भी मांगा। तीनों वरदान सुनने के बाद यमराज ने कहा, तथास्तु, ऐसे ही होगा। यमराज आगे बढ़ने लगे। सावित्री ने कहा कि है प्रभु, मैं एक पतिव्रता पत्नी हूँ और अपने मुझे पुत्रवती होने का आशीर्वाद दिया है। यह सुनकर यमराज को सत्यवान को प्राण छोड़ने पड़े। सावित्री उसी वट व्रत के पास आ गई जहाँ उसकी पति का मृत शरीर पड़ा था। सत्यवान जीवित हो गया। इस प्रकार सावित्री ने अपनी पतिव्रता व्रत के प्रभाव से केवल अपने पति को पुनः जीवित करवाया, बल्कि सास को नेत्र ज्योति प्रदान करते हुए सास ससुर को उनके ससुर को खोया राज भी दिलाया। तभी से वट सावित्री व्रत का वृक्ष का पूजन अर्चना करने का विधान है। कहा जाता है कि इस व्रत को करने से सौभाग्यवती महिलाओं की मनोकामना पूर्ण होती है और उनकी सौभाग्य अखंड रहता है। लंबी उम्र के लिए शुभकामनाएं की जाती हैं। तो भक्तों, आप लोग भी अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत रखिए। राधे राधे। जय श्री कृष्णा।